can't escape. 'Cause honestly, yeah, let's move forward. This is so real. Just you and me, let's escape, girl, tonight. गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अनदर न्यू व्लॉग। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फेसबुक फैमिली? आई होप के सारे भाई अच्छे होंगे एंड अपने अपने घर पे सब भाई एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज के व्लॉग की शुरुआत कुछ इस तरीके की जगह से हो रही है भाई। ये देखो व्यू चेक कर सकते हो आप यहाँ पे। ये देखो सामने सरसों बोई हुई है और आप मेरे पीछे देख रहे हो ना बैकग्राउंड में, मेरे पास है आज R15 V4M 2024 का मॉडल है। और भाई पूरी बाइक मॉडिफाइड होके रखी है ना। और मैं आपको बता देता हूँ ये बाइक किसकी है भाई। ये बाइक है अपने कुंवर भाई की, ठीक है। भाई ने इसके अंदर काफ़ी खर्चा किया है ना, काफ़ी सामान डलवा रखा है और काफ़ी अच्छी मॉडिफिकेशन करा रखी है बाइक की। तो चलो गाइज मैं आप सबको दिखाता हूँ इस बाइक की मॉडिफिकेशन एंड सारी चीज़ बताऊँगा डिटेल्स में। आप वीडियो को लास्ट तक देखना और लाइक वगैरह करते रहना भाई। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं वीडियो की शुरुआत, है ना। और मैं दिखाता हूँ आप सबको बाइक के अंदर क्या क्या काम हुआ है, सारी चीज़ दिखाऊंगा। जितनी भी मॉडिफिकेशन होके रखी है टोटल आपको बताऊंगा, है ना। और लास्ट में मैं कॉस्ट भी बता दूंगा। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं ना। तो गाइस अब आ जाते हैं मेन पॉइंट की तरफ। पहले में ना मैं आपको बाइक दिखा देता हूँ। आप बाइक चेक कर लो भाई, ये देखो कितनी प्यारी लग रही है ना बाइक की। आप लुक चेक कर लो सामने से, है ना। और भाई कुंवर भाई ने तो पूरा बाइक को चेंज ही कर दिया यार। और बाइक जो लग रही है ना, बस मैं आपको क्या ही बताऊं। आप वीडियो में तो देख रहे होगे भाई कितनी प्यारी बाइक लग रही है। एक्चुअल में मुझे जितनी प्यारी लग रही है ना भाई, मैं बस आपको क्या बताऊं, क्योंकि मेरे सामने खड़ी हुई ये बाइक है ना। मेरा दिल आ रहा है इस बाइक पे। और अब मैं आपको पीछे से दिखाता हूँ। ये देखो बैक से आप लुक चेक कर लो बाइक की, है ना। 360 दिखाता हूँ, देखो ये देखो। तो गाइज बाइक की आपने लुक चेक कर लिए भाई। बाइक तो बस इतनी प्यारी लग रही है, मैं आप लोगों को ना क्या ही बताऊं भाई। बाइक जो प्यारी लग रही है, बस मेरा दिल नहीं कर रहा यार। और ये देखो भाई पहले आप सामने से देख लो, फ्रंट से मैं आपको लुक दिखाता हूँ एक बार बाइक की। ये देखो, तो फ्रंट से मैं स्टार्ट करता हूँ। पहले ना नीचे से स्टार्ट करते हैं। ये देखो इसके अंदर जो टायर डला हुआ है भाई वो है, ये देखो अपोलो S1 टायर डला हुआ है इसके अंदर, आगे वाला, है ना। और ऊपर से आप देख रहे हो भाई ये जो R15 है ना, मेरी जैसी बाइक है R15 V4M सेम है। ये भी सिल्वर थी और भाई ने ना इसको पूरा चेंज कर दिया है। यहाँ से जो इसका सामने का ये आता है ना पैनल, ये पूरा सिल्वर आता है और इसको ब्लैक करा रखा है ना। वाइज़र आप देख रहे हो, वाइज़र भी मॉडिफाई है और ये भी ब्लैक है। ऊपर से लेके नीचे तक पूरा ब्लैक है। ये देखो एक बार मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ ऊपर से। आप यहाँ से चेक करना, कम्युनिकेशन चेक करना भाई। ये देखो, ये देखो ऊपर से नीचे तक आप बाइक की लुक चेक कर सकते हो। फ्रंट से कितनी प्यारी लुक आ रही है ना, है ना। और भाई टायर की आप बात करें तो टायर लगा हुआ है इसके अंदर S1 और यहाँ पे भाई ने लगा रखे हैं हाफ वाले व्हील कवर। पीछे लगा हुआ है रेजिस्टर गार्ड और सामने विंगलेट लगा हुआ है ना। बाकी अब मैं आपको ना इधर से दिखाता हूँ। ये देखो ये जो इसका पैनल है ये तो पूरा ब्लैक ही आता है ना। और ऊपर भाई ने रैप करा रखी है कार्बन फाइबर की, है ना। बाकी सामने से आप लुक चेक कर सकते हो बाइक की। इसके अंदर जो मीटर आता है ना, ये तो आप सबको पता है भाई। डिस्प्ले काफ़ी खतरनाक दे दी है इसके अंदर यामाहा वालों ने, है ना। मेरी जो बाइक है ना वो 2022 का मॉडल है, तो उसके अंदर ना ये वाली डिस्प्ले नहीं आती थी। ये है 2024 का मॉडल और इसके अंदर ये वाली डिस्प्ले आती है। और इस डिस्प्ले की वजह से बाइक की जो लुक आती है ना, उसके तो भाई क्या ही कहने। बाकी आप वाइज़र की लुक चेक कर लो सामने से। वाइज़र की जो लुक है कैसी आ रही है, एक बार ना मैं आपको बैठ के दिखाता हूँ। ये देखो, क्योंकि वाइज़र भी मेरे को लग रहा है भाई ने अलग ही लगवा रखा है। ये देखो ये एंगल चेक करो आप यहाँ से ना, वाइज़र भी कितना प्यारा लग रहा है ना। और इधर की साइड भी भाई ने कार्बन फाइबर वाली रैप करा रखी है, ठीक है। बाकी आप ये पैनल देख लो, ये जो पैनल है ना ये भी ब्लैक था और भाई ने इसको ब्लैक ही छोड़ दिया है। ऊपर से नीचे तक पूरी ब्लैक है, बस यहाँ पे कार्बन फाइबर की रैप करा रखी है, वो भी ब्लैक है ना। आप ऊपर से नीचे तक बाइक की लुक चेक कर सकते हो। यहाँ पे जो रेजिस्टर गार्ड लगा हुआ है, रेजिस्टर गार्ड के जस्ट नीचे भाई ने इसके ऊपर भी रैप करा रखी है कार्बन फाइबर की। और ये बिल्कुल सिंपल आता है, ब्लैक आता है, उसके ऊपर भाई ने रैप करा रखी है कार्बन फाइबर की, है ना।
तो चलो अब मैं आपको पीछे लेके चलता हूँ गाइस। पीछे से अगर हम बाइक की बात करें भाई, तो लुक तो आप देख रहे हो, यहाँ से देखो कितनी खतरनाक लुक आ रही है ना। अब बात करते हैं भाई पीछे बाइक में क्या क्या चेंजेस है। पीछे जो बाइक की ना टेल टाइड है वो भाई ने हटवा रखी है, यहाँ से यहाँ पे नहीं लगवा रखी है। बाकी नंबर प्लेट जो मैंने लगवा रखी है सेम कुमार भाई ने भी यहीं पे लगवा रखी है, ये देखो। और इन नंबर प्लेट की वजह से बाइक की लगने के बाद जो लुक आती है ना भाई, बस मैं आपको क्या ही बताऊं। और पीछे जो टायर डला हुआ है ये डला हुआ है H1, ये देखो भाई टायर की आप लुक चेक कर सकते हो भाई, काफ़ी भारी टायर लग रहा है मेरे को तो ये है ना। और मैं सोच रहा हूँ कि इस वाले टायर को मैं भी डलवाऊंगा अपनी बाइक में है ना। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है भाई अपोलो। और ये जो टायर है ना ये है H1। इसकी जो मार्केट में आपको कॉस्ट पड़ती है ना समथिंग ये 150 में ये देख लो यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका नंबर डला हुआ है 150/60 ZR 17 MC 66W। देखो यहाँ पे पूरा डला हुआ है, ये इस टायर का नंबर है। और बात करें पीछे वाले टायर की, तो पीछे का जो टायर है ना उसके अंदर भाई ने जो व्हील कवर लगा रखा है वो फुल वाला व्हील कवर लगा रखा है ना। और अब मैं बात कर लेता हूँ इस बाइक की जो अलाई व्हील है ना, ये देखो इस बाइक की जो अलाई व्हील है भाई वो आती है ब्लू कलर की आती है। एक सेकंड, जो मैं आपने नोटिस किया होगा मेरी बाइक में जो अलाई व्हील डले हुए ना वो ब्लू कलर के हैं ना। और इस बाइक में आप नोटिस कर लो, इस बाइक में जो डले हुए हैं ये भाई बिल्कुल ब्लैक कलर है, क्योंकि भाई ने इसकी जो अलाई व्हील है ना वो चेंज कर रखी है, ब्लैक वाली लगा रखी है। ये देखो ये भी ब्लैक है। और अब मैं आपको ना पीछे से दिखाता हूँ, ये देखो ये भी ब्लैक है ना, ये पूरी ब्लैक है। और भाई ऊपर से अगर बात करें हम, जो टंकी के साइड में जो पैनल होते हैं ना वो तो बिल्कुल सिल्वर है, जो आते हैं भाई ने वही छोड़ रखे हैं सिल्वर ही। बाकी आप यहाँ से भाई बाइक की लुक चेक कर लो, बीच में से ब्लैक, साइडों में से सिल्वर, कितनी प्यारी लग रही है ना। क्या हुआ? कहाँ जा रहे हो भाई, धक्का लगा के? बाकी आप देख सकते हो भाई बाइक के सामने से लुक चेक कर लो। और इंडिकेटर्स का तो आपको पता ही है, इंडिकेटर्स का जो चेंज दिया इस बाइक के अंदर पहले नहीं आता। बाकी भाई आप सामने से बाइक की लुक चेक कर सकते हो है ना, लुक भी दिखा दी मैंने और पीछे से भी दिखा दिए। बाकी जो चीज़ इस बाइक के अंदर मॉडिफाइड है वो भी मैंने आपको बता दी है। अब बताता हूँ मैं आपको, ये देखो भाई इसके अंदर लगा हुआ है एकरा पोविक, ये देखो एकरा पोविक का लाउड एग्जॉस्ट जो कि फुल सिस्टम है। और भाई ये काफ़ी खतरनाक है ना, इसका जो साउंड है ना भाई वो काफ़ी ज़बरदस्त आता है। अभी ना मैं एक बार इसका आपको ना साउंड और सुना दूंगा वीडियो के लास्ट में। बाकी भाई वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, आप वीडियो को लास्ट तक देखें एंड इन्जॉय करें, वीडियो को लाइक करते रहें भाई। तो अब देख लो गाइज, अब मैं आपको लेके चलता हूँ मेन पॉइंट की तरफ। मेरी जो बाइक है वो सिल्वर है, आपको पता है ठीक है। आगे से जो इसका पैनल है वो भी सिल्वर है, इसका कुंवर भाई ने ब्लैक करा रखा है। बाकी यहाँ पे भाई की आईडी डली हुई है कुंवर राइडर 02 के नाम से। बाकी बाइक को ना पूरा चेंज करके रखवा है। और आप कमेंट करके बताना बाइक जो है कैसी लग रही है ना। अगर आप लोगों के कमेंट ज़्यादा आए, बाइक अच्छी लगेगी आपको, तो सोच लूँगा मैं भी अपनी बाइक को ऐसे ही करा लूँगा। बाकी जो ये इसके ऊपर रैप होके रखी है ना S1000 RR की, ये देखो ये मैं सोच रहा हूँ ये मैं नहीं करवाऊँगा, क्योंकि मैंने ना ये रैप पहले भी कराई, एक्चुअल में करा ली थी। तो ये जो रैप है ना काफ़ी जल्दी ख़राब हो जाती है भाई है ना, और मतलब उतनी अच्छी भी नहीं लगती है। एक्चुअल में काफ़ी ज़्यादा ओल्ड हो गई है ना, तो इसलिए भाई अच्छी नहीं लगती हो। तो अब तो इसको नहीं करवाएंगे क्योंकि इसका टाइम चला गया है। बाकी विंगलेट की वजह से भी भाई काफ़ी प्यारी लग रही है बाइक, ये देखो कितनी ख़तरनाक लग रही है ना। ठीक है तो गाइज ये इस बाइक की मॉडिफिकेशन थी। ठीक है, आगे जो रैप होके रखी है BMW S1000 RR वाली है, पीछे जो रैप होके रखी है यहाँ पे देखो स्टिकर डले हुए हैं RR के। ठीक है, सेम लुक दे रखी है भाई ने। बाकी इसका जो ये है ना ये बच गया है, ये जो मेरी बाइक का है वो सिल्वर है और भाई ने इसके ऊपर भी कलर करा रखा है ब्लैक है ना, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है भाई। तो मैं सोच रहा हूँ मैं भी अपनी बाइक को ऐसी करवा लूँ। ये देखो ये भी पूरा ब्लैक है ना, काफ़ी अच्छा लग रहा है ना। तो गाइज़ ये इस बाइक की डिटेल्स थी पूरी है ना। अगर कोई चीज़ इस बाइक के अंदर रह गई हो जो मॉडिफाइड हो है ना, और मैं आपको बता नहीं पाया हूँ, तो आप कमेंट करके बता देना, मैं आपको बता दूंगा क्या चीज़ डली हुई है ना। बाकी भाई आगे का जो टायर है कुंवर भाई से मैंने पूछ लिया था, इसकी जो उन्होंने कॉस्ट बताई थी S1 टायर की अपोलो का है, इसकी जो कॉस्ट बताई थी 2800-2900 के समथिंग बताई थी। और पीछे वाला जो अपोलो H1 टायर है उसका जो प्राइस कॉस्ट बताई थी ना वो बताई थी भाई 5700 या 5800 रुपये है ना। आपको अलवर में, अगर आप अलवर से मेरा वीडियो देख रहे हो, अगर आपको ये वाले टायर चाहिए तो भाई आप अलवर में ना
कहीं से भी ले सकते हो, मार्केट में आपके लिए अवेलेबल है, आपको मिल जाएंगे, है ना। ठीक है, बाकी और जो चीज़ है वो सारी सेम है, इसके अंदर कोई ऐसी मॉडिफिकेशन नहीं है जो अलग से करा रखी हो। बस आगे से पूरी बाइक ब्लैक करा रखी है ना, और पीछे से भी ब्लैक करा रखी है, जिसकी वजह से भाई इसकी जो लुक है ना वो काफ़ी ख़तरनाक आ रही है ना। और बाकी इसके अंदर मॉडिफाइड एग्जॉस्ट लगा हुआ है, एग्जॉस्ट भी आजकल मार्केट में उपलब्ध है, आप कहीं पे भी ले सकते हो, अवेलेबल है, कहीं से भी ले सकते हो, या फिर आप ऑनलाइन मंगा सकते हो अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट वगैरह जैसी वेबसाइट से, है ना। तो चलो गाइज अब चलते हैं मेन पॉइंट की तरफ। बाकी इस बाइक के ऊपर अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी तो मैंने पूरी वीडियो बना रखी है। मतलब इस बाइक के अंदर जो पहले चेंज हुआ था ना वो सारी चीज़ दिखा रखी है, डिस्प्ले जैसे ये बटन वगैरह सारी चीज़ जो भी इसकी है वो सारी चीज़ अलग से वीडियो बना रखी है उसके ऊपर। तो चलो अब मैं ना आपको इसका साउंड सुना देता हूँ। ये देखो भाई, ये हो गई बाइक कोल्ड स्टार्ट, है ना। ये देखो, अब आप थ्रोटल नोटिस करें। ये देखो भाई, काफी ज्यादा लाउड है यार, कान में दर्द होने लग गया भाई साउंड सुन के। तो एक बार मैं आपको इधर से और सुना देता हूँ, देखो। बैक फायर और सुना दूंगा भाई। इस बाइक का जो बैक फायर है ना, पटाखे निकालती है भाई, पूरी तगड़ी साउंड है इस बाइक की, है ना। गाइस ये है भाई कुंवर राइडर जो इस बाइक के ओनर है भाई, इन भाई की बाइक है। तो चलो ये आपको ना बैक फायर सुनाएंगे। ओ विली मार दी भाई, ओ तेरी, ये देखो भाई, बैक फायर देखो भाई। और अभी देखो पटाखे और निकालेगी बाइक, है ना, पटाखे सुनाएंगे आपको। ये देखो गाइज, मज़ा आ गया ना भाई यार, कितनी तगड़ी साउंड है इस बाइक की यार। तो गाइज यही था आज की इस वीडियो में। अगर ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना भाई। और अगर कोई भी चीज़ छूट गई हो ना तो आप कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपको सारी चीज़ बता दूंगा डिटेल्स में, ठीक है। बाकी इस वाली वीडियो में यही था। अगर इस बाइक की मॉडिफिकेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्यारी प्यारी सी कमेंट कर देना। बाकी ऐसी दूसरी वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है। एंड मैं मिलता हूँ आपको बहुत जल्द ऐसी किसी दूसरी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए गाइज आप खुश रहो, अपनी फैमिली को खुश रखो, सेफ राइड करो, खुद सेफ रहो, बी सेफ, राइड सेफ, लव यू एवरीबॉडी, बाय।